नमस्कार दोस्तों, मैं स्वागत कर रही हूँ आपका आपके अपने चैनल इंडियन हेल्थ टिप्स फॉर यू में। अगर आपकी इम्यूनिटी पावर में कमी आ गई है तो आप बार बार सर्दी, खांसी, जुकाम या बुखार से पीड़ित हो सकते हैं, जिससे आपके रोजमर्रा के काम तो मुश्किलों में पड़ते ही हैं, बल्कि कई बार आपके बहुत जरूरी काम भी अटक सकते हैं। आपको जरूरत है एक खास तरह की आयुर्वेदिक चाय की, जिसकी मदद से आप अपनी इम्यूनिटी पावर को बढ़ा सकते हैं। चलिए आज हम आपको एक ऐसी आयुर्वेदिक चाय बनाना सिखाते हैं जिससे आप अपनी इम्यूनिटी पावर को बढ़ा सकते हैं। तुलसी और अन्य मसालों से बनी ये चाय तेजी से आपकी प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा सकती है। चलिए जानते हैं कि इस चाय को बनाने के लिए जरूरी सामग्री क्या है। 500 ग्राम तुलसी के सुखाए हुए पत्ते जिन्हें छाया में रखकर सुखाया गया हो, 50 ग्राम दालचीनी, 100 ग्राम तेज पत्ता, 100 ग्राम ब्राह्मी बूटी, 25 ग्राम बनफशा, 250 ग्राम सौंफ, 150 ग्राम छोटी इलायची के दाने, 250 ग्राम लाल चंदन और 25 ग्राम काली मिर्च। चलिए अब जानते हैं कि इस आयुर्वेदिक चाय बनाने की विधि क्या है। सब पदार्थों को एक एक करके इमाम दस्ते में डालें और मोटा मोटा कूटकर सबको मिलाकर किसी बरनी में भरकर रख दें। बस इस मिश्रण के इस्तेमाल से आपकी आयुर्वेदिक चाय तैयार है। 2 कप चाय के लिए ये तुलसी चाय का मिश्रण यानी वो कुटा हुआ मसाला आधा छोटा चम्मच भर लेना काफी है। 2 कप पानी चाय के बर्तन में डालकर गर्म होने दें। जब पानी उबलने लगे तब बर्तन को आग से नीचे उतारकर आधा छोटा चम्मच मिश्रण डालकर फौरन ढक्कन से ढक दें। थोड़ी देर तक उबलने दें, फिर छानकर कप में डाल दें। इस चाय में दूध नहीं डलता। अगर आप स्वाद के लिए इस चाय में थोड़ा सा मीठा डालना चाहते हैं तो पानी उबालते टाइम इसमें थोड़ी सी शक्कर भी डाल सकते हैं। दोस्तों, ये चाय बेहद ही लाभकारी है। इससे आपके स्वास्थ्य को अनेकों फायदे तो होंगे ही, साथ ही आपका इम्यून पावर भी बहुत अच्छी तरह से बढ़ेगा। तो इन सर्दियों में अगर आप अपनी इम्यूनिटी पावर को बढ़ाना चाहते हैं और बार बार बीमार नहीं पड़ना चाहते तो हमारी बताई हुई इस आयुर्वेदिक चाय को ट्राई करके जरूर देखें। सब्सक्राइब करें इंडियन हेल्थ टिप्स फॉर यू फॉर लेटेस्ट हेल्थ टिप्स वीडियोस। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट एंड शेयर जरूर करें।